देखो हमारी भूमिका है जो बतख को पकड़ रही है। ये देखो बतख की बास बास देखो भूमिका देखो। अरे पकड़ो पकड़ो पकड़ो, पकड़ेगी भूमिका। हाँ पकड़ लो। आजा तो बेटा, कहीं खड़े रहो, आजो हाँ सब आजो बेटा, आ जाओ घूमे, आ जाओ बेटा। बाईजीन तो पास आ रही है। ये गौशाला है सालासर की, और यहाँ पे ये खेल भी है देखो। ये खेल भी है, और यहाँ पे घूमिए, आओ इधर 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 इधर। ये देखो यहाँ पे घूमने लायक, देखने लायक ये है। ये इस साइड से आओ, रेबिट दिखाएंगे हम भूमिका को, और आप भी देखना। आ जाओ, छोटे छोटे रेबिट दिखाएंगे, न्यू रेबिट दिखाएंगे। ये हमारी लाडो रानी चल रही है, चम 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 चम। भूमि इधर आ, देख देख, चटी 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 चटी। अरे मंकी, मंकी देखो, हो रहा मंकी। हाँ ये रहा छोटा सा खरगोश, देख खरगोश। तो खुले को नहीं बेटा, लोग लगाए है। यहाँ बैठ जाओ। क्या है?